हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आपका स्वागत है दोबारा से हमारे चैनल पे। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक होने वाला है कार के इंटरकूलर क्लीनिंग पे, या उसे कह सकते हैं टर्बो फेलियर भी कह सकते हैं, कि जिसके कारण इंटरकूलर में ऑयल जमा हो जाता है। ये देख सकते हैं नीचे इंटरकूलर के ऑयल के ट्रेसेस आए हुए हैं, ये देख सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको अपनी गाड़ी में दिखाता हूँ टर्बो की पोजीशन, कहाँ पर टर्बो प्लेस किया गया कंपनी की तरफ से। जो स्विफ्ट है, स्विफ्ट डिज़ायर, सियाज और विटारा ब्रेज़ा और क्या इंडिका मांजा, इन सब में यहाँ पर ही टर्बो प्लेस होता है। चलिए अब हम इंटरकूलर खोलना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, बिना स्किप किए वीडियो देखना, बिकॉज मैंने पहले फास्ट फॉरवर्ड कर दी है जो अननेसेसरी पार्ट था, बिकॉज मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। गाइज़, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बिकॉज़ मैं आपके सपोर्ट से ही ग्रो करूँगा। अगर आपका सपोर्ट नहीं होगा तो मैं ग्रो नहीं कर सकूँगा, मुझे कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा कि मैं आगे वीडियो बनाऊँ आपके लिए और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। प्लीज़ सब्सक्राइब करें। ये देख सकते हैं यहाँ पर इंटरकूलर कहाँ पर प्लेस होता है। इसकी 2 पिन्स के लिए नीचे प्लेस दी गई है जहाँ पर इसकी 2 पिन्स लगी होती हैं। ये हम इसकी होज़ को ढीली करेंगे। 2 होज़ेस कनेक्ट होती हैं इंटरकूलर के साथ, एक इनलेट एक आउटलेट। ये पहले मैंने आउटलेट कर ली, ये इनलेट मैंने ढीली कर ली, ये अलग कर दी मैंने इनलेट होज़। ये देख सकते हैं आप, ये मैंने इंटरकूलर उतार लिया बिकॉज मुझे प्रॉब्लम आ रही थी इंटरकूलर उतारने में जब मैं वीडियो बना रहा था। ये देख सकते हैं यहाँ पर से मैंने उतार ली। ये देखिए फ्रेंड्स, ऑयल के ट्रेसेस, इसलिए इंटरकूलर ज़रूर करना ज़रूरी है क्लीन। इसे टर्बो फेलियर के भी साइन कह सकते हैं हम, बट ये देखिए ये थोड़ा ऑयल है। अगर टर्बो फेलियर होता है ज़्यादा ऑयल आता है। आपको मैं इंटरकूलर की ये पाइप भी खोल के दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं आप कहाँ पर होता है, यहाँ से आती है इनलेट, मींस की टर्बो से पास होके इंटरकूलर में आती है। ये देख सकते हैं, ये मैंने अलग कर दी, ये ऐसे अलग होगी। 10 नंबर के स्पैनर से हो जाएगा अलग ये वाली होज़। ये मैं होज़ अलग करके आपको दिखाऊंगा कि अंदर ऑयल है इसमें। इसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्लीन करना, बिकॉज इसी से हमारे कार में ब्लैक स्मोक की प्रॉब्लम आती है। कई बार पिकअप भी डाउन हो जाती है, इन मोस्ट केसेस नहीं होती बट होती है। ये देखिए ऑयल है, ये 10,000 किलोमीटर के बाद ये इंटरकूलर का ये हाल है, ये आप देख सकते हैं। बिकॉज एक्स्ट्रा ऑयल है ना, जब हमारा टर्बो काफ़ी ज़्यादा आरपीएम पे घूमता है, उसे ऑयल की कंटिन्यू सप्लाई चाहिए होती है, उसके लिए एक पाइप भी अटैच की होती है। इसलिए जब ज़्यादा आरपीएम पे घूमेगा, एक्स्ट्रा ऑयल थोड़ा बहुत फेंकता ही फेंकता है, ये नॉर्मल होता है टर्बो कार्स में। बट अगर ज़्यादा फेंके फिर उसे टर्बो फेलियर कहते हैं। बट इस बार हमारा नहीं है टर्बो फेलियर, ये आपको चेक कराने के। फ्रेंड्स, आज मैं थिनर से क्लीन करने जा रहा हूँ अपने इंटरकूलर को, बिकॉज डीजल एंड पेट्रोल से सभी करते हैं। मैं थिनर की भी परफॉर्मेंस देखना चाहता था कि कैसी है। ये देख सकते हैं 1 लीटर थिनर 120 रुपीज़ का आया, पेट्रोल से महंगा है फ्रेंड्स। मैं बस इसकी परफॉर्मेंस देखना चाहता इसलिए। ये देखिए, ये रबर बैंड है हमारे पास, इसका भी मैं आपको आज यूज़ करना होगा हमें, मैं आपको बताता हूँ अगर आप अकेले हैं। ये देखिए, ये हमारे पास प्लास्टिक रैप है, हम यहाँ पर लगा के इसके ऊपर रबर बैंड लगा देंगे इसे बंद करने के लिए। ये फ्रेंड्स, ये हमारा थिनर ओपन कर लिया। ये देख सकते हैं मैंने रबर के साथ टाइट कर दिया है प्लास्टिक रैप को। अब हम थिनर यूज़ करते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, अंदर ऑयल ट्रेसेस होंगे। फ्लैश लाइट जगा के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये अंदर से मतलब कि लग नहीं रहा पर है गंदा, मुझे पता है। जब आप भी खोलोगे आपको पता लग जाएगा इजीली। ये देख सकते हैं हमने पोर करना स्टार्ट किया इसमें थिनर भी अच्छी, इसने काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया है। ये वीडियो में जब वॉइस ओवर कर रहा हूँ इसलिए मुझे पता है। बट चलिए मैं बताता हूँ कैसे, आपको स्टेप सारे एक्सप्लेन करूँगा। गाइस, विदाउट स्किपिंग वीडियो देखना, आपको इजीली सारा समझ लग जाएगा। ये मैंने यहाँ पर प्लास्टिक रैप लगाया और इस पर भी मैं रबर बैंड लगा दूँगा। ये देख सकते हैं, इसने थिनर ने अपना काम स्टार्ट कर दिया। बिकॉज ये देख सकते हैं इसने स्टार्ट कर दिया है वेपराइज होना। फ्रेंड्स, मैं इसे शेक करूँगा थोड़ी देर। ये मैंने शेक कर लिया, 2 मिनट किया शेक। ये अब आपको मैं प्लास्टिक रिमूव करके इसे एक थिनर निकाल के दिखाता हूँ। थिनर का कलर ट्रांसपेरेंट होता है और ये देखिए
क्या निकला है वाइज अंदर से देखिए निकला गया। येलो कलर का थिनर निकला है, वो भी इंजन ऑयल के कार्बन के साथ। डस्ट के साथ मिले हुए इंजन ऑयल के पार्टिकल्स निकले, ये अंदर से देख रहे हैं, मतलब कि डस्ट छूट रही है अंदर से। सेकेंड टाइम हमने पोर किया इसमें थिनर। सो ये देख सकते हैं सेम प्रोसेस ही है जैसे फर्स्ट टाइम किया था। इस पर हम दोबारा प्लास्टिक लगा के इसे शेक कर लेंगे। सो ये देख सकते हैं ऐसे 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 इससे अच्छी तरह क्लीन करना है, मतलब कि अंदर पूरी हर कोने कोने में जाना चाहिए, फिर अच्छी तरह क्लीनिंग होगी और हमारी गाड़ी को अच्छा पिकअप मिलेगा। ये देख सकते हैं कलर कैसे चेंज होता है अंदर जाते ही। ट्रांसपेरेंट को ये येलो बना रहा है इंजन ऑयल के कलर का, ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये मैं कर रहा हूँ 10,000 किलोमीटर्स के बाद ही आपको शो करने के लिए इसका इंटरकूलर क्लीन। अगर हम 20,000 पे नॉर्मली करते हैं हर कार का, मतलब कि रिकमेंडेड होता है खासकर मारुति कार्स में। सो ये देख सकते हैं आप कि 10,000 पे इंजन ऑयल का कलर अभी येलो ही है, मींस कि जला नहीं है। अगर हम 50,000 जैसे कई लोग होते हैं, कई लोग तो 1-1 लाख तक नहीं कराते, उसमें तो अराउंड 300-400 ml निकलता है, वो भी काला जला हुआ इंजन ऑयल। इसमें तो जला हुआ नहीं है इंजन ऑयल, ये नॉर्मल इंजन ऑयल मतलब कि यूज्ड जो होता है, इसकी स्लरी नहीं बनी हुई मीन्स। ये देख सकते हैं ये हमने थर्ड टाइम किया है। सो ये मैंने शेक कर लिया अच्छी तरह 2 मिनट। ये अब नहीं, अब मैंने काफ़ी 5 मिनट किया था कम से कम। ये देख सकते हैं कितना कलर चेंज हो गया है। सो चलिए 3 बार हमने ये कर लिया है। ये इसको अब प्लास्टिक को रिमूव कर लेंगे, मैं इधर वाली साइड से ही निकाल के दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं कलर देखिए आप फ्रेंड्स, ग्रीन कलर का हो गया, येलोइश ग्रीन कलर का है जो इंजन ऑयल का कलर होता है। ये देखिए क्या निकला अंदर से, कार्बन कितना निकल रहा है, ये देखिए फ्रेंड्स। इसलिए ये क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। इसे हम यहाँ पर प्लेस कर देंगे। ये देख सकते हैं अंदर नीचे आना शुरू हो गया, यहाँ पर नीचे क्लियर हो जाएगा। ये देखिए ये देखिए ये क्या निकला, ये देखिए फ्रेंड्स कितना अंदर से इंजन ऑयल प्लस कार्बन निकला है। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है क्लीन करना। ये देखिए क्या निकला, कचरा निकल रहा है लिटरली। सोचिए अगर ये इंजन में जाएगा तो क्या करेगा इंजन को। सो ये कपड़ा लेके एक आप वहाँ पर थिनर या पेट्रोल जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, ऐसे इस पर रगड़ रगड़ के थोड़ा सा मतलब कि लाइट हैंड से साफ़ कर देना। ये देखिए ऐसे। सो ये देख सकते हैं ये टोटल निकला है जो भी निकला है। होज़ को नहीं तोड़ना, इसको थिनर के साथ या पेट्रोल के साथ। ये देख सकते हैं टर्बो, इस पे ऑयल नहीं है इतना, इसका मतलब हमारा टर्बो ठीक है। मैं अंदर से भी चेक करके एयर इनटेक वाली लाइन को जो फ़िल्टर से आती है उसको भी उतार के चेक कर लिया मैंने, नहीं था। तो ये मैंने होस पाइप धोनी शुरू की। पहले इसको नॉर्मल वाटर से मैं धोऊँगा। ये देखिए नॉर्मल आप पाइप से धो सकते हैं या प्रेशर से भी इसे धो सकते हैं, ये इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो फ्रेंड्स ये मैं लिक्विड डिटर्जेंट लूँगा, आप कोई भी ले सकते हैं, सोप मतलब कि लिक्विड सोप ले सकते हैं या फिर डिटर्जेंट भी ले सकते हैं, उससे कोई चक्कर नहीं पड़ेगा। ये था घर पे अवेलेबल, मैंने इसलिए यूज़ कर लिया है। ये देख सकते हैं हम नॉर्मल वाटर लेंगे और भर लेंगे एक बकेट में या टब में छोटे, जैसे मैं भर रहा हूँ। इसे डिल्यूट कर लेंगे पानी में और बबल्स बना लेंगे। आपको मतलब कि जितनी क्वांटिटी मैंने ली है इससे आप डबल ले लेना, बिकॉज ये सर्फ एक्सल का था, इसलिए इसका क्लेंजिंग एक्शन मुझे पता है कि कैसा ये क्लीन करेगा, कितने क्वांटिटी में। सो ये देख सकते हैं मैंने पाइपलाइन क्लीन करनी शुरू की। होज़ आप ऐसे क्लीन कर सकते हैं। सभी पाइप्स को आप अराउंड 10 मिनट्स के लिए इसमें डिप करके रख देना है, जैसे मैं कर रहा हूँ सेम।
ये देख सकते हैं, क्लैंप्स के साथ ही करना डिप, वो क्लैंप्स भी साफ़ हो जाएंगे। ये देख सकते हैं आफ्टर 10 मिनट्स डिटर्जेंट के वाटर का कलर चेंज हो चुका है। इसका मतलब है इसने अपना क्लेंजिंग एक्शन कर दिया है प्रॉपर। ये हम इसे अभी वाटर से नहीं धोएंगे, इसे हम ऐसे ही 10 मिनट्स के लिए होज़ को छोड़ देंगे, उसके बाद हम पानी से धोएंगे इसको। ये देख सकते हैं कैसा काला पानी हो चुका है। इसका मतलब है इसके अंदर से टोटल डस्ट और इंजन ऑयल जो भी काला जला हुआ था वो निकल चुका है। सो ये आप देख सकते हैं, ये जो मेटल वाली पाइप थी ये निकल गई बस। अब इसे पानी को हमने फेंकना नहीं है। ये देखिए क्लैंप इसके अंदर ही थे, ये भी अच्छे से क्लीन हो गए, शाइन मार रहे हैं प्रॉपर। ऐसे आपको सेम करना है। ये पानी को हमने फेंकना नहीं है, इसको हम इंटरकूलर क्लीनिंग के लिए यूज़ करेंगे। ये देख सकते हैं, ये इंटरकूलर को पहले हम नॉर्मल वाटर से, प्रेशर से बाहर से नहीं साफ़ करना, अंदर से चाहे प्रेशर से कर लो, वो कोई चक्कर नहीं है। ये देख सकते हैं मैं पानी भर लूँगा इसके अंदर, आप भी सेम कर लेना। ये मैंने थोड़ी सी फास्ट फॉरवर्ड कर दी थी, पानी स्लो भर रहा था इसलिए। ये सेम ऐसे करके अंदर से ऑयल थोड़ा बहुत बाहर आ जाएगा जो भी पानी से आना होगा। और ये देख सकते हैं अच्छे से मैं इसे क्लीन कर लिया मैंने पानी से जितना हो सके। काफ़ी अंदर से निकलेगी कार्बन, चला हुआ इंजन ऑयल निकलेगा। ये जो डिटर्जेंट था हमने यूज़ किया पाइप धोने के लिए, होसेस धोने के लिए, इसे हम थोड़ा सा इंटरकूलर में डाल देंगे, थोड़ा इसके ऊपर डाल लेंगे। ये देख सकते हैं काफ़ी मेरे से वेस्ट ही हो गया बिकॉज ये टब से जा नहीं रहा था। ये देखिए वो अंदर भर गया, इसे शेक करेंगे और क्लीन कर लेंगे। सो उससे प्रॉपर क्लीन नहीं हुआ था। ये मैंने जो थी स्प्रे, जो इंटीरियर क्लीनर स्प्रे होती है ना, उसे भी यूज़ कर सकते हैं, ऑल पर्पज़ होती है वो, इसलिए उससे मैंने कवर करके इंटरकूलर को रख दिया था 10 मिनट के लिए। ये देख सकते हैं। अब मैं भरूँगा इसमें पानी टब में, और ये देखिए इंटरकूलर काफ़ी गंदा है, दूसरी साइड से बाहर से ये डस्ट लगी थी, इस पर मैं ब्रश से साफ़ करूँगा। जो हमारा पुराना थिनर यूज़ किया हुआ है इस पर हमने फेंक लेना और ब्रश के साथ ऐसे अलग अलग कॉर्नर से इसको मतलब कि करना है क्लीन। ये मैंने कॉलिन में ले लिया कि अंदर तक जाए, इसलिए बिकॉज थिनर के साथ हमारा वाटर भी इवेपोरेट हो जाएगा जिससे ये जल्दी सूख जाएगा, इसलिए मैंने पुराना थिनर यूज़ किया इसके बाहर। ये वाटर भी रिमूव कर देगा सारा, जल्दी सूखेगा इसकी वजह से। सो ये देख सकते हैं आप, ये प्रॉपर डस्ट भी क्लीन कर देगा थिनर पुराना। ये देख सकते हैं ऐसे अब हमने रख देना क्लीन करके धो के। ये हमने ब्लो ड्रायर से इसकी होज़ को मतलब कि सुखा लेना है, फिर यूज़ करना है, गीली होज़ मत यूज़ करना। ये देख सकते हैं प्रॉपर सूख चुकी हैं आफ्टर ब्लो ड्राइंग। ये देखिए नए जैसी हो गई है बिल्कुल, काफ़ी बढ़िया क्लीनिंग हो गई है अब पाइप्स की भी। सो ये आप देख सकते हैं। सो अब आते हैं, ये देखिए जब मैंने उल्टा करके रखा था ना थिनर, मैंने इसमें थोड़ा सा बचा हुआ था वो डाल दिया था जब इसे वाटर से धो लिया था उसके बाद। वो क्यों? बिकॉज थिनर तो हो जाएगा ही वेपराइज होके वो उड़ जाएगा और साथ में थोड़ा बहुत वाटर भी उड़ा देगा। ये देखिए क्या निकल रहा है थिनर की वजह से, ऑयल ये बार मतलब कि कर रहा है जो नीचे ट्रेसेस बचे हुए थे, इसलिए मैंने पुराना थिनर यूज़ किया था। तो पुराना नहीं था, थोड़ा सा बचा हुआ था, अराउंड 50 ml यूज़ किया। तो ये मैंने देख सकते हैं जुगाड़ कर दी है थोड़ा सा ब्लो ड्रायर को ऊपर मेरे पास, बिकॉज कंप्रेस्ड एयर नहीं थी जो, इसलिए मैंने ब्लो ड्रायर के साथ उसे सुखा लिया। ये देखिए ये मैंने होज़ फिट कर दिया एक, और दूसरी यहाँ पर मैंने वो लगाया नहीं अभी क्लैंप, वो भी लगा दूँगा। ये देख सकते हैं आप आफ्टर ड्राइंग प्रॉपर सूख चुका है। ये अंदर से देखिए बहुत अच्छी क्लीनिंग हुई है। अगर ये आप गाड़ी में लगा देंगे ना, सच में गाड़ी आपकी अच्छी परफॉर्म करेंगी। ऐसे लगा कि आपको कि आपने पता नहीं कौन सा पार्ट चेंज करा दिया गाड़ी का, कि नेक्स्ट लेवल पिकअप हो जाएगी इसकी। ये देखिए मैंने फ़िट कर दिया, आपको अब इंजन की साउंड भी सुनाता हूँ इसे फिट करने के बाद कि कोई माल फंक्शन नहीं हुआ, प्रॉपरली क्लीन हो चुका है। ये देखिए ये अभी मैं इंजन स्टार्ट करूँगा। ये मैंने कर दिया स्टार्ट। ये थोड़ी सी आवाज़ आ रही थी, ये स्क्रू ड्राइवर की थी, ये उठा ली। अब देखिए प्रॉपर साउंड हो गई है जो इंजन की होती है।
इसका मतलब है हमारा प्रोसेस इंटरकूलर का प्रॉपरली सक्सेसफुल हो गया क्लीन करने का। और हमने चेक भी कर लिया कि हमारे टर्बो में फॉल्ट नहीं है। ये देखिए यहाँ पर प्लेस का टर्बो, ये देखिए प्रॉपर मैंने टाइट कर दी सारी मशीन। यहाँ पर देख सकते हैं कोई लीकेज नहीं है, एयर की लीकेज नहीं होनी चाहिए। बस ये होता है इंटरकूलर क्लीनिंग करने के बाद। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो आज की। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।